हैं सासाराम से। सासाराम से ना। और सोनी का NX100 कैमरा लिया ना। हाँ। अच्छा है ना कैमरा? अच्छा है। इसको चालू करके दिखाए हैं। हाँ दिखाए हैं। अच्छा है ना माल? एकदम। रेट कैसा लगा? रेट भी अच्छा लगा है। अच्छा लगा ना एकदम। इसमें एक बैग और मेमोरी फ्री में दिया, उसका हाँ। रेट नहीं लिया है, ठीक है ना? हाँ नहीं लगा है। तो ग्राहक के लिए कुछ कहिए। आइए आप लोग भी आइए। आप लोग भी आइए मोतिहारी में, राज कैमरा शॉप में। राज कैमरा शॉप में मोतिहारी में। मोतिहारी में जो भी आपको लेना है, ड्रोन, वीडियो, DSLR A to Z सब मिलता है। सब कुछ मिल जाएगा बिल्कुल सस्ता रेट में। एक बार सेवा का मौका जरूर दे, ठीक है ना? थैंक यू भाई। थैंक यू।